আলিগড় মুসলিম বিশ্ববিদ্যালয়ে শ্রদ্ধা ও ঐতিহ্যের সঙ্গে পালিত হল স্যার সৈয়দ আহমেদ খানের দুশো জন্মজয়ন্তী অনুষ্ঠানে প্রধান অতিথি ছিলেন এলাহাবাদ হাইকোর্টের বিচারপতি আব্দুল রশিদ ও বিশেষ অতিথি ছিলেন ইসরোর প্রধান ডক্টর এস সোমনাথ বিশ্ববিদ্যালয়ের পিআরও প্রফেসর উমার পীর জানান আঠেরোশো সালে স্যার সৈয়দ প্রতিষ্ঠা করেছিলেন মাদ্রাসা উল উলুম যা পরবর্তীতে এ এম ইউতে রূপান্তরিত হয় শিক্ষা ও জাতি গঠনের বার্তা नहीं पाली तो है जन्म जयंती सो सैयद डे हम लोग मना रहे हैं यहाँ पर जिसे ईद अली कहते हैं अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की बानी और इसकी फाउंडेशन अकमा सैयद अहमद खान ने अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी अठारह सौ पिचहत्तर में मदार सदुल की शक्ल में इसकी संगी बुनियाद रखी जो आगे चल के एम ए कॉलेज हुआ और बाद में अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी आपको बता दें कि हम लोग सर सैद डे यानी कि उनकी बर्थ अब की दो सौ आठवीं बर्थ उनकी बहुत ही हर्षोल्लास है मनाते हैं और दुनिया भर में अलीग बरादरी जो है जो यहां के प्रोडक्ट कम से कम 108 मुल्कों में मुल्कों में मुल्कों मिल्लत का नाम रोशन करी और आज के दिन और आने वाले दिनों में भी जैसे उनकी सहूलत होती सैयद बनाती तो यह बहुत बड़ा हमारे लिए पर्व है और हम आज के दिन सर सैद में उन कॉन्ट्रीब्यूशन को याद करते, है। करते हैं रिविजिट करते सर सैद की उस तहरीक को उन्होंने कहा था तीन गॉस्पिटी और मॉरलिटी लार्ज हार्टेड टॉलर और फ्री इंक्वायरी और कहा था नेशन बिल्डिंग का आप लोग जो काम करना है और यहां की मैं आपको बता दू स्टूडेंट्स और टीचर्स यहां जैसा आप पीछे देख सकते हैं मंदिर ये कमिटेड है कि विकसित भारत के लिए और देश के निर्माण के लिए और हिंदुस्तान को सुपर पावर बनाने के लिए आज के दिन हम मुस्लिम मिलत को खिलाजी अकीदत पेश करते हैं और ये यकीन दिलाते हैं कि नेशन फर्स्ट हमारे लिए रहा है और नेशन बिल्डिंग के लिए काम ये यूनिवर्सिटी करते रहेगी नौजवानों की ऊर्जा को सम्मिलित करके